बसमिल आज आपको एक और इम्पोर्टेंट इन्फ़ार्मेसन देने के लिए हाजिर हुआ हूँ वो इन्फ़ार्मेसन है एग्ज़ परमिट एग्ज़िट परमिट क्या है इसके लिए क्यों अप्लाई करना पड़ता है और इसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं और ये कितने दिन का प्रोसेस है और ये कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं कहाँ से मिल सकता है इस बारे में डिटेल से आपको बताने की कोशिश करूँगा आज से कुछ अर्सा पहले एग्ज़िट परमिट के लिए इस्लामाबाद मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जाना पड़ता था आप जिधर भी जहाँ भी रहते हों लाहौर कराची कोयटा लेकिन एग्ज़िट परमिट अप्लाई करने के लिए आपको मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जाना पड़ता था मगर आप ऐसा नहीं है आपको अपने घर से बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं होगी इसमें एक दो लीगली ट्रिक्स हैं मतलब सब डॉक्यूमेंट्स इस तरह से आप तरतीब दें कि जिससे, जिसके सही इस्तेमाल से आपको एग्ज़ट परमिट ऐशू होने में और भी आसानी होगी आपका ज़्यादा वक्त लिए बग़ैर आगे बढ़ते हैं मगर एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक भी करें और अगर ज़हन में कोई सवाल आता है तो कमेंट्स में उसका इज़हार करें ताकि मैं आपको जवाब दे सकूँ अच्छा किन सूरतों में एग्ज़िट परमिट के लिए अप्लाई करना होता है ये कौन लोग एग्ज़िट परमिट के लिए अप्लाई करेंगे तो ये है कि नंबर एक वो गैर पाकिस्तानी जो वीज़ा लेकर पाकिस्तान आए और वीज़ा ख़त्म हो गया वीज़ा ख़त्म होने के बाद और स्टे उसकी चार्ज होना शुरू हो जाएगी और वो जुर्माना समझें या जो भी समझें हर मुल्क का ये रूल है कि वीज़ा ख़त्म होने के बाद उसकी और स्टे चार्ज होना शुरू हो जाती है चार्जेस उस पर चार्ज होना शुरू हो जाते हैं इन दो शुरूों में एग्ज़ परमिट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा पाकिस्तान औरिजन या जिनका जिनकी डल नेशनली है वो भी एग्ज़ परमिट अप्लाई करेंगे अगर वो वीज़ा की मदत ख़त्म होने के बाद भी पाकिस्तान में रह रहे हैं तो और स्टे से बचने के लिए आप अगर टाइम पर वीज़ा ख़त्म होने से पहले वीज़ा एक्सटेंशन के लिए अगर अप्लाई करें तो एग्ज़ परमिट से भी आप बच सकते हैं और इस आपके लिए आगे बेहतरी होगी एग्ज़ परमिट के चार्जेस इस तरह हैं कि पंद्रह दिन तक ग्रेस टाइम है रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी अगर आप एग्ज़ कर जाते हैं तो आपको जाने देंगे लेकिन पंद्रह दिन से एक दिन भी ऊपर हो जाएं तो तीस दिन तक पचास डॉलर है और एक माह से तीन महीने तक दो सौ डॉलर है और दो महीने से एक दिन भी ऊपर हो जाएगा तो चार सौ डॉलर होंगे पाकिस्तान औरिजन के जिनके पास पी ओ सी है पाकिस्तान औरजन कार्ड है या नायकोप है उन पाकिस्तानियों को फीस में रिलैक्सेशन दी गई है और फीस आपको पता है वक्ता फौता चेंज होती रहती है तो एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ई वीज़ा एप्लीकेशन में एग्ज़िट परमिट अप्लाई करते वक्त आप एक्यूरेट इंफॉर्मेशन इंटर करें अगर एक्यूरेट इंफॉर्मेशन इंटर करेंगे तो एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली तो आपको कैलकुलेट करके बता देगी कि आपने कितनी फ़ीस अदा करनी है कुछ लोग ये ग़लती कर जाते हैं कि इंट्री डेट के बजाय वो वीज़ा इशू करने जो इशू होता है वीज़ा वो डेट डाल देते हैं या आप अप्लाई करते हैं वो डेट डालते डाल देते हैं इस तरह आपके एग्ज़िट परमिट के लिए जो चार्जेस हैं वो आप ज़्यादा पे कर जाते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने वीज़ा अप्लाई किया 10 अक्टूबर को और गवर्नमेंट ऑफ़ पाकिस्तान ने मुझे दस दिन बाद बीस अक्टूबर को लट्स सपोज मुझे वीज़ा जारी कर दिया तीन महीने के लिए अब मैं पाकिस्तान में इंटर होता हूँ यकूम नवंबर को यानी वीज़ा मिलने के दस दिन बाद मैं पाकिस्तान में इंटर होता हूँ अब मैंने और उस डेट को मैंने अकाउंट करना है यकुम नवंबर को आ, बीस अक्टूबर को काउंट नहीं करना जो मैं पाकिस्तान इंटर होता हूँ वो डेट एफ की जो इंट्री स्टैम्प है उस पर डेट लिखी होती है आपने वो काउंट करना है इसके अलावा जिनके पास पी और नाइकोप है इनकी कापी साथ लगाना ना भूलें आप अगर मेंशन करें कि मैं मेरे पास पी ओ सी है मैं पाकिस्तान औरिजन और साथ अगर कापी ना लगाएं तो फिर मसला बन जाता है डिले भी हो सकती है और इस पर आपको रिव्यू के लिए जो है सेंड बैक भी कर सकते हैं इससे आपको पी ओ सी साथ लगाने से फीस में रिलैक्सेशन भी मिलेगी और आपका प्रोसेस जो ना फास्ट हो जाएगा एक और इम्पॉर्टेंट बात आपने एग्ज़िट परमिट तब अप्लाई करना है जब आपकी एयरलाइन लाइन टिकट कन्फर्म होगी आय लाइन टिकट कन्फर्म होने के बाद आपने अप्लाई करना है और टिकट की डेट भी फिफ्टीन डेज से आगे ना हो फिफ्टीन डेज के अंदर अंदर हो क्योंकि एग्ज़िट परमिट पंद्रह दिन के लिए वैलिड होता है और पंद्रह दिन के बाद ये एक्सपायर खुद ही उस पर लिखा होता है कि पंद्रह दिन के बाद ये एक्सपायर होगा तो आपको दोबारा से अप्लाई करना पड़ेगा और आपकी मुश्किल बढ़ सकती हैं अच्छा एग्जिट परमिट सेम डे में मिल जाता है इसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता बशर्ते कि आपने सही तरह एस ओ पी को फॉलो किया हो और डॉक्यूमेंट्स ठीक तरीके से प्रोवाइड किए हों सबसे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स आपने अपने प्रोफाइल के साथ पिक्चर एप्लीकेशन जो सेंड करेंगे उसके साथ नंबर वन पिक्चर नंबर टू इंट्री पेज जो आप इंटर हुए हैं पाकिस्तान में जो पहले मैंने जिक्र किया एफ़ आई की जो स्टैम्प है वो वाला पेज और वीज़ा पेज ये तीनों चीज़ें मस्ट हैं इसके अलावा आपके पास एयर टिकट कंफर्म हो तो उसका पेज चार चीज़ें होगी और पीओसी और नाइकोप अगर आपने मेंशन करना है तो उनकी कापियाँ <laughs> और अगर वीज़ा कैंसिल हुआ है <coughs> तो कैंसिलेशन लेटर अपलोड करना चाहिए <coughs> सॉरी अच्छा इसमें कभी कभार टेक्निकल इशू भी आता है प्रोसेस करते वक्त आप अपना एग्जिट परमिट अप्लाई करते वक्त टेक्निकल इशू भी आता है कि कैंसिलेशन बॉक्स में जब तक कोई ना कोई चीज़ डॉक्यूमेंट अटैच ना किया जाए तब तक एप्लीकेशन आगे प्रोसीड नहीं होती तो इसका हल ये है कि अगर ऐसा हुआ तो आप उसकी जगह पर आई टिकट का पेज आप अटैच कर दें या पासपोर्ट का फ्रंट पेज अटैच कर दें या वीज़ा का फ्रंट पेज दोबारा से अटैच कर दें कोई इशू नहीं है तब जाके आपकी एप्लीकेशन आगे प्रोसीड हो जाएगी क्योंकि कैंसिलेशन जो ना हर बंदे को कैंसिलेशन लेटर नहीं मिलता ये रेयर केस में होता है किसी के साथ मिसप हो जाए तो वो कैंसिलेशन लेटर अटैच करेगा जिसके पास कैंसिलेशन लेटर होगा वो अटैच करेगा अदरवाइज़ हर एक के पास कैंसिलेशन लेटर नहीं होता और कैंसिलेशन बॉक्स के साथ जब तक कोई लेटर अटैच ना करे कभी कभार आगे प्रोसीड नहीं होती एप्लीकेशन <coughs> अगर आपको एग्जिट परमिट सेम डे लेना ज़रूरी है तो आप अपनी एप्लीकेशन जो है सुबह नौ बजे से पहले अपलोड कर दें उस टाइम पे नेट ट्रैफिकिंग भी कम होती है आपकी एप्लीकेशन फास्टली जो ना आगे प्रोसेस हो जाएगी और दूसरी बात यह कि इंटीरियर मिनिस्टर मिनिस्ट्री में जब लोग आएंगे काम करना शुरू करेंगे तो फर्स्ट टाइम पे जो ना आपकी एप्लीकेशन पे नज़र पड़ेगी और आपकी एप्लीकेशन क्योंकि जो ना बिल्कुल ही टॉप पे होगी और आपको एग्ज़िट परमिट उसी दिन सेम डे आपको एक्सेप्ट परमिट जो है ग्रांट कर देंगे और आप एप्लीकेशन की जो ना ये आप मेक श्योर करें कि आपकी एप्लीकेशन आगे चली गई है और उसका स्टेटस आप अपने लॉगिन में ये चेक करें कि इन प्रोसेस आ रहा है कि नहीं कभी कभार जो है ना आपकी एप्लीकेशन आगे अपलोड नहीं हुई होती आपकी जो ना इनबॉक्स में ही पड़ी रहती है आप समझते हैं कि आगे चली गई है तो दोबारा लॉग लॉग आउट करके दोबारा इन करें और एप्लीकेशन का स्टेटस देखें कि इन प्रोसेस आ रहा है तो फिर आप मतमिन रहें कि एटलीस्ट पाँच बजे तक आपकी इन बॉक्स में एग्ज़िट परमिट हर हाल में रिसीव हो जाएगा इसको डाउनलोड करें और प्रिंट ले लें ले ले या मोबाइल में आ, सेव कर दें ये आपकी मर्जी है और एग्ज़िट परमिट यही आपका एग्ज़िट परमिट है यही लेके आपने एयरपोर्ट की तरफ जाना है मेरी कोशिश होती है कि आप जितने भी वीडियो देखने वाले हैं उनको ये वीडियो देखकर कुछ ना कुछ फ़ायदा हो दफातर में जाने से पहले मेरी वीडियो जो है एक दफ़ा देख लें आपको फ़ायदा होगा आ, मेरी ये कोशिश नहीं है कि व्यूज़ बढ़ाएँ या हर एक के हर हर, हर, हर हर का हर एक का मकसद होता है कि कुछ ना कुछ फ़ायदा हो लेकिन मेरा सिर्फ़ ये व्यूज़ बढ़ाना नहीं बल्कि आपके लिए कुछ फ़ायदा भी हो तो ये नियत है नियत साफ़ मंजिल आसान अल्लाह ताला हम सबको का और नासिर हो वरहमतुल्लाहि वर्कू